हाय, मैं हूँ आशना। वेलकम बैक टू माय चैनल लर्न विद जिनी। तो कन्या पूजन चल रही है, तो कन्या पूजन के मैं आपको गिफ्ट्स दिखाऊंगी आज। तो चलो शुरू करते हैं। फर्स्ट मेरे पास है ये स्टेशनरी किट, जिसके अंदर एक बैच, स्केल, पेंसिल और एक शार्पनर और एक इरेज़र और एक ब्लैक पेन आया है। ये भी मुझे अच्छा लगा। लेट्स सी। एक्चुअली ये सब जॉइंट आया है, तो इसको निकालने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट स्टिल मुझे अच्छा लगा। ठीक है, फिर सेकंड है ये प्यारी सी क्लिप, बटरफ्लाई वाली, जो मुझे बहुत अच्छी लगी बिकॉज इसका कलर पिंक एंड आई लव पिंक कलर। तो ये सब एक ही जगह से मिला। चलो दूसरी चीज़ पे चलते हैं। नेक्स्ट मुझे बहुत प्यारी चीज़ मिली, जो कि है ये क्लॉक। बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। मैं इसको यूज़ नहीं करूँगी, मैंने कल ही यूज़ की, बट ये बहुत ज़्यादा डरावनी भी है। बहुत ही ज़्यादा मतलब तेज़ है इसकी आवाज़, तो बट स्टिल मुझे अच्छी लगी, इसलिए मैं इसको शो पीस की तरह रखती हूँ। चलो चलते हैं थर्ड चीज़ पर। थर्ड चीज़ पर मुझे इस बैग में कुछ ना कुछ मिला है, तो मैं आपको दिखाती हूँ। फर्स्ट है ये किट, जिस पे हमको लगाने हैं बीड्स। बीड्स आपको ख़रीदने पड़ेंगे खुद से, और इसके पीछे एक ड्राइंग आई है जो मैंने पहले कर दिया थी, बट स्टिल डोंट माइंड। पहली तो ये है इसके अंदर, फिर दूसरी आई है हमारे पास ये क्यूट सा कलर वाला बॉक्स। एक्चुअली ये ब्रश पेन्स हैं, मुझे अच्छे लगे। हाँ, ये था हमारे थर्ड गिफ्ट में। तो चलो चलते हैं फोर्थ गिफ्ट पर। फोर्थ गिफ्ट मुझे सबसे ज़्यादा प्यारा लगा बिकॉज इट इज़ वेरी एस्थेटिक एंड मेरे मतलब का। ये आया है गोवा वाला बैग, जिसके साथ एक क्यूट सा क्लेचर भी आया है, जो मुझे बहुत अच्छा लगा बिकॉज ये फ्लावर वाले क्लेचर्स आजकल बहुत वायरल चल रहे हैं। फिर ये बैग मुझे लगा था इसके अंदर चेन नहीं रहेगी, बट इसमें लॉक करने के लिए चेन भी है। और उसके अंदर हमको एक लेटर आया है जिस पे लिखा है, डियर आशना, आई एम टू टुडे, आई लाफ्ड, आई प्लेड, थैंक्स फॉर द मेमोरीज वी मेड, बिग गिगल्स, टाइनी थैंक्स, लव अनाया। ये मुझे बहुत अच्छा लगा। इसके साथ हमको ये स्टिकर वाला पैक भी मिला है, जो मुझे बहुत अच्छा लगा। और फिर उसके अंदर हमको एक कैंडी सेट भी मिला है, जो बटरफ्लाई टेल वाला है। आई लव दिस ऑल्सो। और फिर हमको मिला है ये क्यूट ब्रेसलेट, क्यूट। फिर हमको मिला ये स्क्विशी, क्यूट, सो क्यूट, सो सेटिस्फाइंग, इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगा। देन हमको मिला है ये क्यूट सा नेकलेस, ये भी बहुत सुंदर है। तो अभी हमारे कम से कम 4 गिफ्ट्स हो चुके हैं। बाकी मैं आपको अभी दिखाऊंगी, बट आपको थोड़ा सा रुकना पड़ेगा क्योंकि वो इधर है, मतलब कि अलमारी में। तो चलो वेट करके निकालते हैं। फिफ्थ गिफ्ट ये है बहुत ही ज़्यादा सुंदर वाला लैम्प, जिसके साथ कुछ स्टिकर्स भी आए थे जो मैंने इस पर चिपका दिए हैं पहले ही। बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। इसमें बैटरी डालनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि मैंने इसमें अभी तक बैटरी नहीं डाली है। तो चलो अभी चलते हैं हम अपने सिक्स्थ गिफ्ट पर। सिक्स्थ गिफ्ट है हमारा ये पेंट वाला बॉक्स, जिसके अंदर हमको ब्रश भी मिला है, सब मिला है। तो ये भी अच्छा है। चलो फिर अभी चलते हैं हम अपने सेवेंथ गिफ्ट पर। सेवेंथ गिफ्ट लास्ट गिफ्ट है, तो मैं आपको दिखा देती हूँ। सेवेंथ गिफ्ट पर हमको 2 चीज़ें मिली हैं। फर्स्ट इज़ ये क्ले मेकिंग वाला, जो कि बहुत अच्छा है, एंड देन थर्ड इज़ माली चिक्की। गुड। तो चलो, दिस वॉज ऑल फॉर टुडे, बाय।